जी तो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? सब खैरियत फिटफाट। अच्छा जी, बारिशों का सिलसिला ना काफ़ी दिनों से चल रहा है और इस वक्त मैं फैसलाबाद में हूँ तो अभी भी बहुत तेज़ बारिश है। तो बारिश बहुत ज़्यादा है, अल्लाह बस माफ़ करे। इस टाइम जो है फसलें भी वैसे पक चुकी हैं लेकिन बारिशें अभी नहीं रुक रही। अल्लाह पाक ना खैर आफियत करे। किसी मौसम में तो बारिशें आना बहुत अच्छा होता है लेकिन इस मौसम में बारिशें आना ना ख़ास तौर पर किसानों के लिए अच्छा साबित नहीं हो रहा। बाकी अल्लाह बेहतर करे। पता नहीं कब से चल रही है लेकिन बहुत ज़ोर किया है इस वक्त फैसलाबाद में। और ये इस बंदे को चेक करो।